हेलो फ्रेंड्स। दोस्तों, एक कोल्ड ड्रिंक की कंपनी का एडवर्टीजमेंट आपने देखा होगा, डर के आगे जीत है। तो बहुत से लोग इसका मतलब नहीं समझ पाते होंगे, मगर ये ऐड काफ़ी फेमस हुआ। देखो, इसका मतलब क्या है कि डर के आगे जीत का मतलब ये है कि इफ़ यू गो बियॉन्ड फियर, डर से आगे निकल जाइए, यानी कि डरना बंद कर दीजिए। जब तक डरते रहेंगे तब तक जीत नहीं हो सकती। डर के आगे है वो, एक कदम आगे चलना पड़ेगा। तो एक्चुअली मैं अभी, मेरा जो बिजनेस है वो इस तरह का समझिए आप कि हम लोग स्टील की बिल्डिंग्स बनाते हैं, इंसुलेटेड बिल्डिंग्स। और उसमें जब स्ट्रक्चर का काम होता है तो कुछ वर्कर्स ऐसे हैं जो पहली फ्लोर तक तो कंफर्टेबल रहते हैं, ऊपर चढ़ने में, पर्लिन्स लगाने में उनको डर नहीं लगता। कुछ ऐसे होते हैं जिनको दूसरी मंजिल तक डर नहीं लगता। कुछ ऐसे हैं जो इनको तीसरी तक नहीं लगता, और चौथी पांचवी पे जाने जाने तक बहुत कम ऐसे लोग बचते हैं जिनको डर नहीं लगता। तो एक्चुअली इसको बोलते हैं हम लोग हाइट फोबिया, और मुझको तो फर्स्ट फ्लोर के बाद ही फोबिया हो जाता है। तो मैं तो जानबूझ करके चढ़ नहीं पाता हूँ, डरता हूँ। कहने का मतलब ये है मेरा कि अच्छा, उनकी सीक्रेट क्या है कि जब वो मान लीजिए कि 50 फीट हाइट पे काम कर रहा है तो वो लोग ट्रस के ऊपर दौड़ते हैं। मतलब हम आप तो इमेजिन, कल्पना नहीं कर सकते उस पर खड़े होने की। और ये दौड़ते इसलिए हैं कि ये अपने दिमाग में, माइंड को ऐसा सेट करते हैं कि इनको लगता है कि ग्राउंड पे चल रहे हैं। तो जैसे ही आपने नीचे देखा कि ओ आई एम 50 फीट हाइट पे मैं चल रहा हूँ, गिर सकता हूँ, व्हाट विल हैपन, तो वहीं पे आप डर गए, फिर आप काम नहीं कर पाएंगे। कमोबेश यही चीज़ हर जगह होती है, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो और चाहे वो क्रिकेट का खेल हो। जैसे ही हम फेल्योर की तरफ कल्पना करते हैं तो हमारे माइंड में फेल्योर घुस जाता है, हम अपना नेचुरल परफॉर्मेंस नहीं दे पाते। इसलिए हमेशा किसी भी लेवल पे हों आप नीचे न देखें, उसी लेवल पे रहें, तब तो आप काम कर पाएंगे। ये मेरे हिसाब से सफलता का सबसे अच्छा सूत्र यही है, सबसे उम्दा सूत्र, कि फेल्योर के बारे में सोचें ही मत, और नहीं सफलता के बारे में सोचें। ये सोचें कि आप जिस लेवल पे हैं उस पे आपको अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देना है। आपका जो नेचुरल गेम है, जो नेचुरल वर्किंग स्टाइल है, उसी पे कायम रहें, आगा पीछा न देखें। धन्यवाद।